महाराष्ट्र में नासिक के त्र्यंबकेश्वर मंदिर के पास स्थित है एक ऐसी जगह जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। सो हाय एवरीवन एंड वेलकम टू एपिसोड 2 ऑफ देखो मेरा देश। त्र्यंबकेश्वर मंदिर से जस्ट 10 मिनट की दूरी पर है पहिने गांव, जहां के नज़ारे कुछ ऐसे हैं। और अगर आपको ट्रैकिंग पसंद है तो इसी सुंदर वैली में स्थित है एक सुंदर वाटरफॉल, पहिने वाटरफॉल, जिसके लिए आपको लगभग आधा घंटा ट्रैक करना पड़ता है। अगर आप पीक मानसून सीजन में नासिक आते हैं तो पहिने गांव में भी जरूर आइएगा।